السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في كلامه المجيد وقل ربي زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي معزز علماء اکرام منتظمین میرے بزرگوں میرے بھائیوں اور پیارے بچوں اور بہنیں ہم سب جو آج یہاں اس اجتماع میں جمع ہیں تو ہر اجتماع میں ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم قرآن و حدیث کی کون سی باتیں لے کر ساتھ میں جائیں جس سے روز کی لائف میں ہمیں روز فائدہ ہو. دیکھیں یہ انویسٹمنٹ ہے, یہ آپ جو اپنا وقت نکال کر دینی اجتماعات میں آتے ہو یہ آپ کا ایک انویسٹمنٹ ہے, اور اس سے انویسٹمنٹ جو آدمی کرتا ہے نا بزنس میں لگاتا ہے پیسہ, اس کو کیا چاہیے ساتھ بعد میں پروفٹ چاہیے. تو انویسٹمنٹ کے بعد میں فائدہ ملتا رہے ہمیشہ, اور ایک فائدہ تو مل ہی چکا ہے جب دینی اجتماع میں جمع ہوتے ہیں. جیسے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ, جب بھی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں یتلونا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کی تلاوت کرنے, وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ, یا اس کا درس آپس میں کرنے کے لیے, تو اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ, ان پر اطمینان نازل ہوتا ہے, وَغَشَّتْهُمُ الرَّحْمَةُ, اللہ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے, وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ, فرشتے گھیر لیتے ہیں, وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ, اور اللہ ان کا بیان کرتا ہے ان کا ذکر کرتا ہے ان کے پاس جو اللہ کے قریب ہے, یعنی فرشتوں کے پاس. یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے. تو یہ تو فائدہ ہو ہی گیا ہے, لیکن آگے بھی لائف میں کنٹینیو رہے. تو آئیے جو وقت ہمارے پاس ہے اس میں ہم کوشش کریں کہ انشاءاللہ, دیکھیے علم حاصل کرنا کس کے لیے فرض ہے, کس کے لیے فرض ہے, امام صاحب کے لیے, کس کے لیے فرض ہے, زور سے بولو, سبھی کے لیے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم حاصل کرنا فرض ہے ہر ایک مسلمان کے لیے, ہر ایک مسلمان کے لیے کیا ہے, فرض ہے. اب آج معاملہ ایسا ہے کہ آج بھی اتنی تعلیمات عام ہونے کے بعد بھی ایک نارمل مسلمان جو ہے نا جاہل ہے. ایوریج مسلمان جو ہے نا, سڑک پہ آپ مسلمان سے کسی مسلم سے پکڑ کے پوچھو, آپ کو کلیئرلی معلوم پڑے گا یہ دینی اعتبار سے علم سے بہت دور ہے. ہوتا کیا ہے, یہ کوئی پیڑ اگر دکھتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کبھی بیج گیا ہوگا اندر زمین میں, اس میں سے ایک پودا نکلا ہوگا, ایک ٹہنی نکلی ہوگی, بڑھتے بڑھتے پیڑ بنا ہوگا. ڈائریکٹلی تو پیڑ نہیں آ سکتا نا, بیج ہی تو گیا ہوگا. اسی طرح یہ جہالت جو عام ہے اس کے اندر پہلے ایک سوچ بنی لوگوں کی, کیا سوچ بنی کہ زیادہ علم اچھی بات نہیں ہے, تھوڑا علم اچھا. تو میرا آج کا ٹاپک یہ نہیں ہے, آپ لوگ جواب دو, زیادہ علم اچھی بات ہے بری بات ہے, اچھی بات ہے, اس کی دلیل جمعہ خطبے میں لیا تھا کون تھا, ہاں دلیل ربی زدنی علما. تو یہ ٹاپک میرا نہیں ہے, میں اس سے آگے کی بات کرنا چاہتا ہوں. بہت سارے ایسے لوگ جو یہ مانتے ہیں جانتے ہیں علم حاصل کرنا فرض ہے, یہ سمجھنے کے بعد ایسی کئی کھائیاں ہیں, وہ ان کھائیوں میں سے کسی کھائی میں گر جاتے ہیں. تو ہم آج انشاءاللہ وہ کھائیوں کا ذکر کریں گے, اور صحیح اس میں ٹاپک میں کچھ باتیں انشاءاللہ غور کرنے کی کوشش کریں گے. یعنی آپ لوگوں سے میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ مانتے ہو کہ جاہل اچھے, جاہل اچھے برے, جاہل ہونا اچھی بات ہے بری بات ہے. بعض لوگ کیا بولتے ہیں ہم جاہل ہی اچھے, تو آپ لوگ تو یہ نہیں کہوں گے الحمدللہ. یعنی میں یہاں یہ مسجد سے یہاں کے آنے والوں سے یہی ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جب درس ہوتے ہیں, اجتماعات ہوتے ہیں, جب جمعہ خطبے ہوتے ہیں ماشاء اللہ, تو اتنا تو سب کو معلوم ہی ہے کہ جاہل ہونا اچھی بات نہیں ہے, کیا ہے, بری بات ہے. قرآن میں کیا آتا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انعام سورہ 6 آیت نمبر 35 میں فلا تکونن من الجاہلین, ہرگز جاہلوں میں سے مت بننا. اور جہنمی جہنم کی آگ میں سے کہیں گے لو کنا نسمع ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر, اگر ہم سنتے اور سوچتے تو یہ جلتی ہوئی آگ میں نہیں ہوتے. سورہ ملک کی آیت ہے سورہ 67 آیت نمبر 10. تو ہم یہ تو نہیں مانتے ہیں. اب ہم آگے کی باتیں کریں گے, سات باتیں انشاءاللہ, زیادہ نہیں, سات باتیں جو آپ آسانی سے یاد کر سکتے ہیں انشاءاللہ. سٹارٹ کرتے ہیں. پہلی بات, جب ایک انسان مانتا ہے جانتا ہے قبول کرتا ہے کہ علم حاصل کرنا فرض ہے, اب اس کے بعد میں کیا, پہلی غلطی جو ہو سکتی ہے اور جو بہت لوگوں کی ہوتی ہے اور جو ہم اپنی اصلاح کریں, وہ ہے کہ ہماری نیت کا خیال رکھیں.
इल्म हासिल करने में नियत क्या होनी चाहिए मेरे भाइयों? क्या होनी चाहिए? अल्लाह की रजा। इल्म हासिल करने में नियत क्या होनी चाहिए? किसके लिए कर रहे हैं हम? दीनी इल्म हासिल करना है। किसकी रजा के लिए? अल्लाह की रजा के लिए। ये क्लियर नियत होनी चाहिए। अगर नियत बिगड़ गई तो हो सकता है कोई शख्स इल्म भी हासिल कर लेगा फिर भी बर्बाद है। क्योंकि सुनन इब्ने माजा में सही सनद से हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन ताअल्लमल इल्मा, जो इल्म हासिल करता है, लियुबाही बिहिल उलमा, ताकि उसका नाम उलमा में आ जाए। नाम चाहिए मुझे, मैं आलिमों में शुमार हो जाऊं, आलिम बनना, मुझे नाम चाहिए, बराबरी करूं, मैं भी बराबरी करूं। और लियुबाही अभी सुफहा, या किसी बेवकूफ को हराने के लिए, मैं उसको हराऊंगा। अब हरा के क्या होता है? जीतते हैं, तो मतलब थोड़ा अच्छा लगता है, मैं हरा दिया उसको, हराने के लिए। और लियसरिफ अभी वजूह अन्नास इलैही, या लोगों के चेहरे को अपनी तरफ पलटाने के लिए, कि मेरी तरफ तो कोई दिखता नहीं है, मैं थोड़ा इल्म हासिल करूंगा तो थोड़ा लोग मेरी तरफ देखेंगे। अगर ये नियत है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अदखलहुल्लाहु जहन्नम, अल्लाह उसे जहन्नम में दाखिल कर देगा। सुनन इब्न माजा में सही सनद से हदीस है। तो उसकी क्या था मामला? नियत में प्रॉब्लम था। नियत ये नहीं होना चाहिए, नियत दिखावे की नहीं होनी चाहिए। नियत किसी को हराना, खुद जीतना, बड़ाई, बड़प्पन, एरोगेंस, फख्र, ये नहीं होनी चाहिए। नियत होनी चाहिए अल्लाह की रजा के लिए। तो आइए हम नियत के ताल्लुक से कुछ बात करें मेरे भाइयों, कि नियत में अच्छी नियत जो है ना, बहुत सारी अच्छी नियतें हो सकती है। अच्छी नियत का टॉपिक बहुत बड़ा है, आपको मैं बात बता रहा हूं। अच्छी नियत में कोई शख्स ये सोचे कि मैं अल्लाह का अच्छा बंदा बनना चाहता हूं, अल्लाह क्या चाहता है, अल्लाह क्या पसंद करता है जानना चाहता हूं, अल्लाह की इबादत बेहतर तरीके से करना चाहता हूं, अपनी जहालत दूर करना चाहता हूं, इस्लाम का पैगाम किसी को बताना चाहता हूं, हाँ मैं दीन का पैगाम किसी को बताना चाहता हूं, किसी और की जहालत भी दूर करना चाहता हूं, मैं इस्लाम पे जो आज लोग एतराज उठाते हैं, तो मैं इस्लाम का डिफेंस करना चाहता हूं, दीन हक का, हाँ मैं अपने तौर पे, मेरी खिदमत ये होगी कि मैं इस्लाम का सही पैगाम रखना चाहता हूं। अब ये अच्छी नियत है, तो याद रखिए एक ही काम में अगर नियत बड़ी होगी ना तो अजर भी उसका बड़ा हो जाता है, हाँ, और नियत गलत होना तो अजर भी गया। इन्नमल इल्मो इन्नमल आमालु बिन्नियात, सही बुखारी की पहली हदीस है ना, कि आमाल का दारोमदार नियतों पे होता है। तो सबसे पहली चीज ये मानने के बाद, जानने के बाद कि क्या मानने और जानने के बाद कि इल्म हासिल करना फर्ज है, उसके बाद पहली चीज क्या है? नियत अच्छी होनी चाहिए। अच्छा, नियत अगर बिगड़ गई तो फिर सवाब चले जाएगा। याद रखिए कि अगर नियत में आदमी कर रहा है 90% तो अल्लाह के लिए कर रहा हूं, थोड़ा सा 10% दिखाने के लिए तो गए। इसीलिए हमारी नियत क्या होनी चाहिए? खालिस अल्लाह के लिए। तो मेरे भाइयों, आप सबको उभारता हूं, अभी भी प्रोग्राम में आप नियत ही करो, मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूं, अल्लाह के लिए सीखना चाहता हूं, अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, हाँ ये नियत होनी चाहिए। इंटेंशन पाक, किसी को अल्लाह के साथ शरीक नहीं करेंगे, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, बाज लोग जो होते हैं उनकी नियतें अच्छी होती हो सकता है, लेकिन वो दूसरी खाई में जुड़ जाते हैं। वो क्या? वो कुछ करते ही नहीं इल्म हासिल करने के लिए। मतलब सिर्फ क्या ये मानकर बात हो जाती है कि हाँ इल्म हासिल करना फर्ज है या कुछ करना भी पड़ेगा, तो इनका ये प्रॉब्लम है कि वो जिंदगी में कुछ करते ही नहीं है इल्म हासिल करने के लिए। और मुझे इसमें बहुत प्यारे अल्फाज जो ताबईन में से एक ताबई का है के हैं, उन्होंने फरमाया कि वो फरमाते हैं, क्या पते की बात उन्होंने कही है, उन्होंने कहा ला युस्तताउल इल्म बिराहतिल जिस्म, इल्म हासिल नहीं होता जिस्म की राहत के साथ। जिस्म को बहुत आराम देना है ना तो ऐसे इल्म नहीं मिलने वाला है, वो कहते हैं ऐसे इल्म नहीं हासिल होता है। अब आज आप कुछ आए हो तो घर में आराम से बैठ सकते थे, कुछ तो आराम छोड़ के आए हो ना, तो यहां आए हो, कुछ तो तकलीफ उठाए हो, चंद कदम चले हो, बैठे हो यहां, हाँ बैकरेस्ट भी नहीं है, पीठ के पीछे कोई आराम कुर्सी भी नहीं है, तो कुछ तो आराम छोड़ते हैं तो इल्म मिलता है। तो सेकंड पॉइंट क्या है? ये सेकंड खाई क्या है? ये जिनकी हो सकता है नियत हो सकता है अच्छी है, लेकिन कुछ करते ही नहीं, कुछ कोशिश नहीं करते हैं, कुछ कुर्बानी नहीं देते, इल्म कहां से मिलेगा? इल्म कैसे मिलता है? कोशिश करके मिलता है, स्ट्रगल करके मिलता है। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल इल्मु बित्तालुम, इल्म तो तालीम से हासिल होता है, इल्म तो स्टडी करने से हासिल होता है, कोशिश करने से हासिल होता है, ऐसे थोड़ी हासिल होता है विशफुल थिंकिंग। हम लोग कहानी सुनते हैं ना, फिर फला आदमी पेड़ के नीचे बैठ गया और बहुत ज्ञान मिल गया, ऐसे थोड़ी मिलता है इल्म। मिलता है स्टडी करने से, स्ट्रगल करने से, कोशिश करने से। कोशिश करनी होगी, किताब पढ़नी होगी। अब बाज लोगों का क्या हो गया, आज पढ़ने की आदत कम हो गई है, हाँ
और पढ़ने में आदत नहीं होती। और याद रखिए एक बात को, कभी कोई आदत छूट जाए ना तो उसको लानी पड़ती है फिर से, और लाने के लिए ना शुरू शुरू में ज्यादा स्ट्रगल होती है। अगर आपकी पढ़ने की आदत छूट गई है तो पहली किताब पढ़ने में बहुत तकलीफ उठानी पड़ेगी, फिर उसके बाद दूसरी किताब पढ़ेंगे तो उससे थोड़ी आसानी हो जाएगी, तीसरी किताब में और आसानी होगी, फिर एक टाइम आएगा ओह माशाल्लाह मैं तो पढ़ लेता हूं। ऐसे होना चाहिए। आज आज वीडियोस के अंदर ऐसा हो गया है कि बड़ी वीडियो लोग देखना नहीं चाहते। हम लोग अपने एनालिटिक्स देखते हैं यूट्यूब के एनालिटिक्स वीडियोस के, तो देखते हैं कि उसमें मालूम पड़ता है कितनी मिनट के बाद लोगों ने बैक बटन दबाया। एनालिटिक्स में मिलता है कि कितनी मिनट्स के बाद लोगों का अटेंशन स्पैन कम हो गया है, मतलब आज उनको 10 सेकंड की वीडियो देखने का है, शॉर्ट्स 10 सेकंड 20 सेकंड 1 मिनट मैक्स, क्या हो गया है? अरे भाई बैठ के थोड़ा एक अच्छा दर्श तो सुनो, अभी इतना शॉर्ट अटेंशन स्पैन मतलब क्या है? उससे ज्यादा कोई बोलेगा समझ, उनका ध्यान भटकने लगता है। अब इस जमाने में अगर इल्म हासिल करना है तो थोड़ा तो अपनी तरबियत करनी पड़ेगी ना, अपने आप को थोड़ा तो कुछ बनाओ तो इल्म मिलेगा, नहीं तो बस तमन्ना रह जाएगी कि इल्म हासिल करना। आपको पता है ना इल्म हासिल करते हैं तो दर्जात, उलमा को अल्लाह ताला ने फरमाया कि यरफाउल्लाहुल्लदीन आमनू मिनकुम वल्लदीन उतुल इल्म दर्जात, सूरह 58 आयत नंबर 11 सूरह मुजादिला, कि ईमान वालों को अल्लाह ऊंचा उठाएगा लेकिन जिन्हें अल्लाह ने इल्म दिया उन्हें तो दर्जात देगा, बुलंदियां देगा, दर्जात और बुलंदियां, सुभान अल्लाह, आखिरत की दर्जात और बुलंदियां। और आखिरत के अंदर जन्नत के है ना सब दर्जे एक जैसे नहीं होते, हाँ दर्जे दर्जे में फर्क होता है, जितने हायर दर्जे में उसमें उतनी अल्लाह ताला ने तैयारी की है बंदों के लिए, उतनी चीजें हैं, हाँ, और जो अंबिया है जो सालिहीन है शुहदा है वो सब ऊंचे दर्जों में होंगे। अब ऑफकोर्स एक इंसान वहां तक पहुंच सकता है लेकिन कुछ तो कुर्बानी देनी होगी ना इंशाल्लाह। इल्म वालों के लिए इल्म से क्या होता है, दर्जात बुलंदियों तक आदमी पहुंचता है। तो ये हो गया दूसरा पॉइंट। पहला पॉइंट क्या था, मैंने कहा आप लोग साथ दोगे ना तो साथ के साथ पॉइंट याद हो जाएंगे इंशाल्लाह। पहला पॉइंट क्या था, नियत। सेकंड पॉइंट क्या है, मुजाहिदा, कोशिश, कोशिश, मुजाहिदा। सिर्फ नियत से काम नहीं बनेगा, साथ में कोशिश भी चाहिए। ओके इंशाल्लाह तैयार है हम दोनों के लिए। तीसरा पॉइंट, बाज लोग हो सकता है नियत भी अच्छी है कोशिश भी करते हैं, उनका तीसरा प्रॉब्लम है वो तीसरी खाई में गिर गए। वो कौन सी खाई है, वो ये कि दीनी इल्म के नाम में कुछ भी उनको दे दो बस सब चीज सर आंखों पर, कुछ चेकिंग नहीं करते हैं कि भाई ये साबित शुदा बात है, कंफर्म बात है, नहीं है। व्हाट्सएप पे कुछ भी मैसेज आया, आया फॉरवर्ड, हाँ कुछ भी चीज आई आगे बढ़ाओ, कुछ भी चीज आई पढ़ो सीखो। देखो ये पानी, देखो ये मिसाल है आपके सामने, ये देखो यहां क्या लिखा है, प्यूरिटी गारंटीड लिखा है। मैं कोई एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूं, हाँ लेकिन मैं टॉपिक बताओ, चलो ब्रांड सुबह प्यूरिटी गारंटीड लिखा है। और पीने का पानी यहां पे क्या है, पीने का पानी कहां है, पीने के पानी में क्या वहां पे कुछ फिल्टर विल्टर है मस्जिद का कोई बताया, हाँ पीने के लिए माशाल्लाह यहां के पानी की मैं तारीफ सुना, लेकिन एनीवे आमतौर पर कि जो आदमी लोग अपने घर में फिल्टर लगाते हैं, साफ करते हैं, छानते हैं, बॉइलिंग करते हैं या जो भी अलग अलग चीजें करते हैं, तो क्यों क्यों भाई गटर में भी तो पानी होता है, पानी पानी में क्या है मामला, फर्क है कि नहीं, क्यों पानी के अंदर इतना क्यों ख्याल रखने का, क्यों कौन बताएगा, सिंपल सवाल, हाँ बीमार हो जाएंगे, बिल्कुल सही, अगर मिक्स पानी पियेंगे तो बीमार हो जाएंगे और मिक्स इल्म हासिल करेंगे तो आप दीनी एतबार से बीमार हो जाएंगे। इल्म के अंदर प्योरिटी गारंटीड वाली चीज चाहिए, आपको कंफर्म चीज चाहिए, साबित शुदा चाहिए, दलील वाली बात चाहिए, प्रूफ वाली बात चाहिए। क्यों चाहिए, क्योंकि अगर प्रूफ वाली बात नहीं हुई तो फिर क्या होगा, हमारे अंदर सब मिक्स्ड हो जाएंगे मामला। अब मेरे भाइयों क्या है ना मामला, बहुत लोग हैं जज्बे वाले लेकिन उसी जज्बे के साथ जो हाथ में आया सब, वही लोग जब सोना खरीदने जाएंगे तो चेक करेंगे कि ये 24 कैरेट है या कितने कैरेट है गोल्ड, कोई एक ऐसी चीज भी है जो चमकती है लेकिन सोना नहीं होती है। वहां पे ऐसा नहीं है कि कुछ भी मिला सोना के नाम में दे दो मैं ले लूंगा, ऐसा तो नहीं है, वहां पे सूझबूझ होती है। यहां तक आके तरकारी लेने आते हैं तो लोग चेक करते हैं भैया आज का फ्रेश है कब का है, हाँ तो लेकिन यहां क्या है कि दीन के मामले में कुछ भी मिल जाए क्यों चेक नहीं करते हैं, कुरान में है कि नहीं है, हदीस में है कि नहीं है, बात साबित शुदा है कि नहीं है, तो प्रूफ चाहिए। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल इसरा सूरा 17 आयत नंबर 36 वला तकफू मलैसा लका बिही इल्म, उस चीज के पीछे मत चलो जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं, जो तुम्हें कंफर्म नहीं है ना मत चलो उसके पीछे। इसी वजह से ज़ईफ और मौजू हदीस में हम क्यों नहीं चलते हैं, मौजू हदीस तो गड़ी हुई हदीस, झूठे ने बयान की है पकड़ी गई सहाबा जो मुहद्दिसीन ने कैच किया कि फला कज़्ज़ाब रावी है, झूठा रावी है,
कैच कर लिया। ज़ईफ हदीस किसे कहते हैं? ज़ईफ यानी कि डाउट है, शक है कि ये बात साबित है कि नहीं साबित है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या नहीं फरमाया। तो फिर क्या है मामला, ज़ईफ हदीस के ताल्लुक से क्या है, हम लोग क्या करें? बाज़ लोग बोल रहे हैं हदीस ज़ईफ है तो क्या हुआ। अच्छा, बाज़ लोग क्या कहते हैं, कहते हैं माँ बाप ज़ईफ हो जाएंगे तो छोड़ देंगे क्या? बताओ, माँ बाप ज़ईफ हो जाएंगे तो छोड़ दोगे कि नहीं? नहीं छोड़ेंगे। तो हदीस ज़ईफ हो गई तो कैसे छोड़ देंगे? कौन जवाब देगा इसका? ऐसा बाज़ लोग कहते हैं, बोले हदीस ज़ईफ हो गई तो कैसे छोड़ सकते हैं, माँ बाप ज़ईफ हो जाएंगे तो छोड़ देंगे। इसका क्या जवाब है एक लाइन में? हाँ, माशाल्लाह, माशाल्लाह, बारकलाफी, आप दोनों ने सही जवाब दिया। उर्दू में ज़ईफ बुजुर्गों को कहते हैं, उर्दू में आमतौर पर, हाँ, बुजुर्ग हैं, ज़ईफ हैं यानी बुजुर्ग हैं। अरबिक में ज़ईफ कमजोर को कहते हैं, कमजोर, जैसे कुरान में दिया है खुलकल इंसान ज़ईफा, अल्लाह कहता है मैंने इंसान को बनाया ही है ज़ईफ, कमजोर बनाया, पैदा हुआ है ज़ईफ, क्या कमजोर है इंसान। तो अरबी हदीस ज़ईफ है उसका मतलब ये है, मतलब उसमें डाउट है, कंफर्म नहीं है, साबित नहीं हुई बात, मतलब ये भी साबित नहीं हुई कि झूठे ने बयान किए, ये भी साबित नहीं हुई कि हदीस सही सनद से है या हसन सनद से, ज़ईफ है यानी डाउटफुल है। अब डाउट में उलमाए किराम का तरीका है कि मुहद्दिसीन क्या करते हैं, सनदें सब जमा करते हैं, सब सनद जमा कर कभी ऐसा हो जाता है कि कोई एक सनद से कोई शक पैदा हो रहा था और दूसरी सनद मिल गई तो वो शक दूर हो गया, इस वजह से हदीस हसन ली गई रही, हसन के दर्जे तक पहुंचती है और गैर की वजह से यानी एक्स्ट्रा सपोर्ट की वजह से। तो मेरे भाइयों क्या मामला है कि अब हदीस ज़ईफ है ने फाइनल सब सनद मिलाकर डाउट हटा ही नहीं, हदीस ज़ईफ ही, अभी क्या करेंगे? तो अल्लाह ताला ने फरमाया फला तक्फू मा लैसा लका बिही इल्म, उस चीज के पीछे मत चलो जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं, यानी कंफर्म नहीं है ना, मत चलो उसके पीछे। सुनन तिर्मिज़ी की सही हदीस है, दा मा युरीबुक इला मा ला युरीबुक, शक वाली चीज को छोड़ दो उस चीज के लिए जिसमें शक नहीं है। यहूदो नसारा के बारे में कुरान में दिया गया है मा लहुम बिही मिन इल्म इल्ला तिबाज़न, उनके पास इल्म नहीं है, वो सिर्फ गुमानों के पीछे चलते हैं। ये जो मैं बता रहा हूं ना दलील, ऐसे दलायल है पूरे, इमाम बुखारी मुस्लिम ऐसे मुहद्दिसीन ने ये दलायल दिए, बोले कि इस वजह से ज़ईफ हदीस प्रूफ नहीं बनती है, प्रूफ नहीं बनती। अब देखो मैं मिसाल देता हूं, हम लोग चांद देख रहे हैं रमदान का सपोज करो, और बादल छाए हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि चांद है लेकिन दिखा नहीं किसी को भी, लग रहा है, डाउट है, कंफर्म नहीं हुआ। अब अगले दिन से रमदान शुरू होगी नहीं होगी, किसी ने देखा नहीं, कोई गवाही नहीं आई, लेकिन लग रहा है, ऐसा लग रहा है लेकिन देखा नहीं किसी ने, चलेगा क्यों? और ईद में तो बिल्कुल नहीं, रमजान शुरुआत में बिल्कुल नहीं। तो मेरे भाइयों यहां क्या है, ये दीन का उसूल है, इसकी बुनियाद पे बहुत सारे मसाइल होते हैं, ये शक वाली चीज पे हमारे दीन बेस्ड ही नहीं है। जो जो क्रिश्चियंस है ना उनका दीन शक और गुमान वाली चीजों पर, हमारा दीन प्रूफ पर बेस्ड है, प्रूफ। तो यहां क्या है मामला, कुरान और सही हदीस सहाबा और सलफ के फहम के मुताबिक प्रूफ वाली बात, मतलब आप सब अपना मिजाज बनाओ मेरे भाइयों, चेक करके प्रूफ वाली बात। और प्रूफ वाली बात में आपको दो तरीके, दो चीजें हैं, एक होता है कि दलायल बयान किया जाए, एक होता है आप सब बात समझिए मेरे भाइयों कि आप जो बयान कर रहे हैं उनकी क्रेडिबिलिटी, मतलब देखो हर मसला हर आदमी नहीं चेक कर सकता, लेकिन कम से कम उसूल समझ जाए। उसूल क्या है, मतलब मिसाल के तौर पर अगर कोई आलिम आपसे कहे कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए दरमियान में कोई चाहिए, हालांकि कुरान में अल्लाह ने कहा कि मैं तुम्हारी शहरक से ज्यादा करीब हूं, तो अभी जो इस सबसे बुनियादी चीज के बारे में कह रहे हैं कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए दरमियान में कोई चाहिए, उनसे मांगो वो करा देंगे, तो अल्लाह ने तो कहा मैं तुम्हारी शहरक से करीब हूं, अल्लाह ने कहा उदूनी मुझसे मांगो अस्तजीब लकुम। अब बाकी के मसाइल में आप उन पर डिपेंड हो सकते हैं क्या, जिन्होंने इसमें मिस्टेक की अब आगे डिपेंड हो सकते हैं कि सही बताएंगे रहनुमाई करेंगे? नहीं। उसी तरह मान लो कि कोई कहता है, जैसे बाज लोग कहते हैं, आप गौर सुनिए कि कहते हैं दो टाइप की बिदत होती है, अच्छी बिदत और बुरी बिदत, हालांकि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु बिदतिन दलाला, सारी की सारी बिदतें गुमराही है, सब बिदतें गुमराही है, कोई अच्छी नहीं हो सकती, दीन में नई चीज है ना गुमराही है। हा? कुछ लोग हैं बोलते हैं हदीस तो हदीस है, सही हो ज़ईफ हो हदीस तो है, हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कतबा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़दहु मिनन्नार,
जो मेरे नाम में जानबूझकर झूठी बात कहेगा वो अपने लिए जहन्नम की आग में जगह बना लेगा। मतलब झूठी बात कहेगा तो क्या मिलेगा उसे? जहन्नम की आग में जगह मिलेगी। ऐसा नहीं है कि हदीस है चलेगा, हदीस तो है नहीं, ये क्या बात है भाई। हाँ तो मेरे भाइयों, आपको वो आलिमों को हर मसले में तो आप नहीं चेक कर सकते हैं, लेकिन आपको इतना तो समझना जरूरी है कि कौन से वो उलमा इकराम है जिनके उसूल और प्रिंसिपल सही है। उसूली तौर पर देखो, एक चीज होती है गलती, अच्छे लोगों से भी गलतियां होती है, याद रखिएगा, सिर्फ बुरे लोगों से गलतियां होती है नहीं, अच्छे लोगों से भी गलतियां होती है। लेकिन एक चीज होती है गुमराही, गुमराही यानी फॉर्मूला रॉन्ग है। अब किसी का फॉर्मूला गलत हो तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? कितना भी आदमी ईमानदारी से मेहनत कर रहा है लेकिन फॉर्मूला नहीं सही है तो जवाब सही नहीं आ सकता है। तो आपको कम से कम सही फॉर्मूला एक एक आदमी को मालूम होना चाहिए। और हमारा फॉर्मूला है सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये हमारा फॉर्मूला है। तौहीद में, इत्तबा सुन्नत में अगर मिस्टेक है, गड़बड़ है, बुनियादी हाँ मनहज में प्रॉब्लम है, आप सबको मैं बातें क्या कह रहा हूं मेरे भाइयों। देखो इकरा बोला जा रहा है, लोग पढ़ना सीखने की कोशिश कर रहे हैं, यूट्यूब पे कोई भी वीडियो लेके फॉलो करने लगते हैं, कोई भी स्पीकर फॉलो करते हैं, लेकिन चेक करो ऑथेंटिक साबितशुदा लोगों को चेक करो। हम लोगों ने हमारे इस्लामिक चैनल आई प्लस टीवी में उसूल बनाया कि जब भी कोई भी टीचर आते हैं, कोई भी उल्मा में से कोई भी आलम आते हैं, मोर देन 100 स्पीकर्स हैं, तो हम लोग ये चेक करते हैं कि जो भी हदीस आती है उसका हवाला स्क्रीन पर हदीस है और हदीस सही है ज़ईफ़ है वो भी चेकिंग। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है, ये काम हो रहा है माशाल्लाह, हजारों एपिसोड्स अल्लाह के एहसान से है, मोर देन 100 स्पीकर्स हैं। और आप आई प्लस टीवी का ऐप अगर डाउनलोड करेंगे मोबाइल में प्ले स्टोर से तो आप इंशाल्लाह ये सारे प्रोग्राम से फायदा उठा सकते हैं। मतलब क्या है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई कहीं पे भी कोई भी चीज मिल जाए दीन के नाम में, ऐसा नहीं होना चाहिए। चेक करके सही चीज, खाना प्योर खाओगे सही खाओगे, हाँ पानी सही पियोगे, लेकिन दीनी इल्म में सब मिक्स ऐसे नहीं होना चाहिए, फिर आपका इल्म भी करप्ट हो जाएगा, फिर आपकी जुबान से भी जो निकलेगा ना मिक्सचर ही निकलेगा। अगर आप प्योर हासिल करने की आदत नहीं बनाओगे तो जुबान से भी जो निकलेगा मिक्स ही निकलेगा, आप भी किसी की गुमराही का ही जरिया बन सकते हैं अच्छी नीयत के बावजूद। इसलिए ऐसा ना हो तो तीसरी खाई ये है। चलो तीन पॉइंट हो गया, चौथा पॉइंट पहला क्या था? नियत। सेकंड पॉइंट क्या था? कोशिश स्ट्रगल। हाँ तीसरा पॉइंट क्या है? हासिल करने में एहतियात, इल्म हासिल करने में एहतियात, प्योरिटी। हाँ इंशाल्लाह चौथा पॉइंट इल्म को पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात, पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। बाज लोग इल्म हासिल करने में तो एहतियात बेहतियाती करते हैं, वो एक और है, लेकिन पहुंचाने में एक बात सीखे 10 बात बयान करते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जो कंफर्म्ड बातें हैं वही बातें पहुंचानी चाहिए, वही जुबान से जो निकले साबितशुदा बात हो। क्यों? क्योंकि बहुत खतरे हैं। अब आपने एक हदीस तो सुने कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम में झूठ बयान करेगा उसे क्या मिलेगा? जहन्नम की आग में जगह मिलेगी। सुना अबू दाऊद में सही सनद से हदीस है, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन उफ्तिया बगैर इल्म इनकाना इस्मुहु अला मन अफ्ताहु, जो बगैर इल्म के फतवा दे उसका गुनाह तो फतवा देने वाले पर है। मतलब अगर आपको नॉलेज नहीं है, कोई आपसे पूछता है अरे माशाल्लाह आप तो मस्जिद में जाते हो, दर्स में भी गए थे, जरा ये बताओ ये हलाल है हराम है? अब आपको मालूम नहीं है, आपने कहा हाँ हाँ हलाल ही है और उन्होंने कर लिया और वो हराम है, काना इस्मुहु अला मन अफ्ताहु, उसका गुनाह फतवा देने वाले पर है, फतवा देने वाले पर है। आपको पता नहीं था, आपने बगैर नॉलेज के फतवा दिए, अब उसका गुनाह आपके कंधे पर। अब सोचो खुद के गुनाह कम है कि दूसरों के गुनाह उठाएंगे? अरे खुद के गुनाह कल कयामत के दिन झेलना है कि भाई एक तरफ नेकियां होगी दूसरी तरफ गुनाह होंगे, यहां पे दूसरों के गुनाह आपके कंधे पर। क्यों? क्योंकि बगैर इल्म के बता दिए तो गए। इसीलिए मेरे भाइयों एहतियात, हाँ साबितशुदा बातें पहुंचाओ, नहीं पता है तो कह दो के चेक करके बताऊंगा, मालूमात हासिल करके बताऊंगा, या ये कह दो मुझे मालूम नहीं, मुझे मालूम नहीं है। इब्न मसूद रदियल्लाहु अन्हु ने क्या बात कही, उन्होंने फरमाया कि मन अलिम फलयकुल, जो जानता है वो बोले, वो मन लम यालम, और जो नहीं जानता है फलयकुल अल्लाह आलम, वो ये कहे कि अल्लाह ताला जानता है। फइन्ना मिनल इल्मी, अब गौर से सुनिए मैं एक सवाल पूछने वाला हूं, फइन्ना मिनल इल्मी, वो कहते हैं ये इल्म में से है, अन यकुल लिमा ला यालमु ला आलमु, कि जो नहीं जानता है वो कहे कि मैं नहीं जानता, ये इल्म है। जो नहीं जानता है वो ये कहे कि मैं नहीं जानता, ये इल्म है। इल्म कैसे है? वो तो नहीं जानता है, इल्म कैसे है? जी और कोशिश करिए, और कोई ट्राई करिए, उसे तो पता नहीं है। और इब्न मसूद रदियल्लाहु अन्हु कह रहे हैं ये इल्म है। कैसे इल्म है? उसे तो पता नहीं है। हाँ
माशाल्लाह बारकल्लाह। देखिए भाई गौर से सुनो सब लोग, कम से कम इतना तो मालूम है कि नहीं मालूम है, कम से कम इतना तो मालूम है कि नहीं मालूम है। बहुत से लोगों को नहीं मालूम है, उन्हें यह भी नहीं मालूम है कि उन्हें नहीं मालूम है। हाँ तो अगर कोई कहता है मुझे नहीं मालूम है, कम से कम इतना तो मालूम है कि नहीं मालूम है। हाँ तो ये इल्म है ना, इल्म है, इतना तो इल्म है अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे नहीं मालूम है। और होता क्या है ना, जब इल्म नहीं होता है ना तो आदमी को लगता है मुझे सब मालूम है। बहुत से लोगों की बात है ये, बोले ये मुझे सब मालूम है, सब मालूम है मुझे। लेकिन जितना सीखते हैं तो उतना मालूम पड़ता है कि क्या क्या नहीं मालूम है। जितना सीखे तो मालूम पड़ा, अरे मुझे तो ये सब नहीं मालूम है। और जब उतना सब सीख लिए तो मालूम पड़ता है, अरे मुझे ये सब नहीं मालूम है। हाँ तो जितना सीखते हैं उतना मालूम पड़ता है कि नहीं मालूम है, क्या क्या नहीं मालूम है मुझे। और ये इल्म है। हाँ तो पॉइंट नंबर 4, पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात करना, इल्म को पहुंचाना। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्लिगो अन्नी वलो आया, पहुंचा दो मुझसे चाहे एक आयत क्यों ना हो। मैं एक स्टडी बता रहा था, देखते हैं कौन टू प्लस आप में से कौन कनेक्ट करते हैं, दो पॉइंट्स को कनेक्ट करके कौन बताता है। सुनिए गौर से, एक इंटरनेट पे एक स्टडी अवेलेबल है, स्टूडेंट्स के कई बैचेस को दिया गया, क्या दिया गया, अलग अलग तरीके से चेक किया गया कि रिटेंशन कितना रहता है, याद कितना रहता है। तो खाली जब पढ़ने कहा गया तो इतना याद था, जब ऑडियो सुना है तो कितना याद है, ऑडियो विजुअल में कितना याद है। सबसे हाईएस्ट लेवल रिटेंशन का किसमें था पता है, सबसे ज्यादा कब याद रहा, जब स्टूडेंट से कहा गया ये पढ़ो, पढ़ लिए, अब तुम पढ़ाओ, तुम पढ़ाओ। जब स्टूडेंट ने पढ़ा लिया तो उसका रिटेंशन 90% रहा, यानी उसको 90% चीजें याद रही, क्योंकि उसने पढ़ाया ना, 90% कम से कम याद रहा मिनिमम एवरेज। हाँ अब आप में से कौन कनेक्ट कर सकता है कि हमारी दीन की कोई बात जो आपके सामने अभी गुजरी है उससे ये हदी ये स्टडी थोड़ा कनेक्ट करके बताइए, कौन बताएगा, कनेक्ट करिए। दो एंड्स होते हैं ना, कनेक्ट करते हैं, कनेक्ट करने की कोशिश करिए। अमल ओके अल्हम्दुलिल्लाह, और बताइए और कोशिश करो। किसने कहा यह बात, माशाल्लाह बारकल्लाह, बिल्कुल सही जवाब। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, बल्लिगो अन्नी वलो आया, पहुंचा दो मुझसे चाहे एक आयत क्यों ना हो। तुम्हें एक आयत मालूम है तो क्या करो, पहुंचाओ। और जब हम पहुंचाएंगे तो क्या होगा, हमें कितना याद रहेगा, जो है ना पढ़ के पढ़ाओ तो रिटेंशन कितना रहेगा, 90% हो गया ना, 90% रिटेंशन हो जाएगा। सही बात है। तो ये हो गया हमारा पॉइंट नंबर 4। पहला पॉइंट क्या था, हाँ नियत, पहला पॉइंट क्या था, सब लोग ध्यान देंगे तो आपको याद रहेगा, नियत। सेकंड पॉइंट साथ दो, साथ दो। सेकंड पॉइंट मुजाहिदा, कोशिश। सेकंड पॉइंट कोशिश, सिर्फ अच्छी नियत से काम नहीं बनेगा, कोशिश भी करनी पड़ेगी। पहली चीज तो नियत है, सेकंड पॉइंट कोशिश, थर्ड पॉइंट इल्म हासिल करने में एहतियात, नंबर 4 इल्म पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। एहतियात बरतेंगे ना इंशाल्लाह। एहतियात का मतलब ये नहीं कि कुछ पहुंचाए ही नहीं, हाँ जो पता है वो पहुंचाओ, पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। ओके इंशाल्लाह 4 बातें हो गई। 5 बात, बाज लोग हो सकता है ये चारों में भी पास हो, वो पांचवें में जाकर अटक जाते हैं। वो क्या होता है कि हासिल करना है, इल्म सीखना है, लेकिन इल्म सीखने में मेरे भाइयों सबसे पहले क्या सीखना है, फिर क्या सीखना है, प्रायोरिटाइज करना, प्रायोरिटाइज यानी कि तरजीहात, सबसे पहले चीज, सबसे अहम चीज सबसे पहले, फिर उससे कम, फिर उससे कम। अल अहम फल मुहिम, ये 5वां पॉइंट हमारा, अल अहम फल मुहिम। अल अहम यानी सबसे अहम चीज पहले, फिर उससे कम अहमियत में, फिर उससे कम अहमियत में, फिर उससे कम अहमियत में। क्यों, क्यों, क्योंकि जिंदगी छोटी है ना। हाँ जिंदगी तो बहुत छोटी है, और सबसे पहले सबसे अहम चीज सीखना है, और सबसे अहम चीज क्या है मेरे भाइयों, अकीदा है, तौहीद है। तौहीद के मामले में मेरे भाइयों एकदम बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट। उलमा इकराम ने तौहीद की 3 कैटेगरीज बयान की है, तौहीद अर-रुबूबिया, तौहीद अल-अस्मा वस्सिफात और तौहीद अल-इबादा। और क्या देखा जाता है ना, मैंने एक टेस्ट किया है कई बार, हाँ अभी टेस्ट करूं, सिर्फ भाई है, हम लोग सब भाई बैठे हैं, अगर टेस्ट में जो भी रिजल्ट आए सिर्फ इफाम व तफीम, मतलब समझने के लिए
ओके, मैं टेस्ट कर रहा हूं आप लोग सबको, ओके, और सब लोग पार्टिसिपेट करिए सिर्फ भले के लिए आपस में। अगर कोई शख्स ये कहे आपके सामने कि वो ये मानता है कि आसमान और जमीन का बनाने वाला एक ही है, हाँ, अकेला एक ही बनाने वाला है, क्रिएटर, कायनात का बनाने वाला एक ही है, मालिक एक ही है, चलाने वाला एक ही है, जिंदगी देने वाला वही है, मौत देने वाला वही है, बीमारी देने वाला वही है, शिफा भी देने वाला वही है, रिस्क देने वाला वही है, औलाद देने वाला वही है, सब चीज का कंट्रोल उसी एक के हाथ में है। आप लोग उसे तौहीद के टॉपिक में पास कहोगे कि नहीं कहोगे? पास कहोगे कि नहीं? कौन कहेगा कि पास अभी भी नहीं कहेंगे? इतनी बात सुने ना आपने, इतनी बात सुनने के बाद कौन कहेगा कि अभी भी मैं पास तो नहीं बोलूंगा? कौन कहेगा ये अभी तक? एक मिनट, कौन बोलता है कि अभी तक मैं पास की बात नहीं कहूंगा? जरा हाथ उठाओ, मैं देखना चाहता हूं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। क्यों भाई, पास क्यों नहीं करेंगे? इतना सब मान रहे हो? अच्छा नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टॉपिक पे, मोहम्मद रसूलुल्लाह के टॉपिक पे आएंगे 2 मिनट बाद, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह के टॉपिक पे पास है ना? हाँ, पास कर दिया इतना? मोहम्मद रसूलुल्लाह के टॉपिक पे बाद में बात करेंगे। इतना पास कर दिया? नहीं, ओके। और कौन जी? क्यों पास? एक मिनट रुकिए, आप बताइए। वेरी गुड, ओके। और कौन? एक मिनट, और कौन कहेगा पास अभी तक मैं नहीं कहूंगा? नहीं, वो टॉपिक बाद में बात करेंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह इतना तो पास है कि नहीं? तौहीद इतना? अबे प्रैक्टिकली देंगे? नहीं, प्रैक्टिकली ये बोल रहा है ना, बस इतना इतना मान रहा है। 2-3 लोग। अच्छा जी, आप क्यों पास नहीं कर रहे हैं भाई? बस चंद लोगों ने कैच किया। क्या किया? कैच किया, और मैंने ये टेस्ट किया है लोगों को। अक्सर लोग पास कर देते हैं इतना सुनकर, लेकिन मैंने जितना भी बताया ना, वो सिर्फ तौहीद और रुबूबिया का हिस्सा है। मैंने तौहीद अल इस्मा व सिफात के बारे में कुछ भी नहीं कहा, मैंने तौहीद अल इबादा के बारे में कुछ भी नहीं कहा। और ये सब चीजें जो मैंने कहा ना, मक्का के मुशरिक भी ये सब में पास थे। मक्का के मुशरिक थे ना, वो ये सब मानते थे, कुरान के आयतें उस बारे में 12 से ज्यादा आयतें हैं। हाँ, लेकिन जब उनसे पूछे कि ओके चलाने वाला वही है, मालिक वही है, जब उनसे पूछते ओके इबादत किसकी करते हो, पूजा किसकी करते हो, तो बहुत से लोग कहते हैं पूजा इनकी करता हूं, इबादत उनकी करता हूं, चलाने वाला वही है, सबका मालिक एक, गॉड इज वन, ओके वर्शिप किसकी करते हो, वर्शिप इनकी करता हूं। तौहीद अल इबादा, इबादत में दूसरों की इबादत करते हैं। हमारा कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के। अब मैं पॉइंट क्या बताना चाह रहा हूं, मेरा पॉइंट क्या है कि मेरे भाइयों, ये खुशफहमी में रहना अच्छी बात नहीं होती कि हमें तो सब मालूम है। मैं कितनी बार चेक किया हूं, लोग बोलते हैं हाँ मुझे सब तौहीद क्या मालूम है, बोले ओके बताओ, तो बोले पता है लेकिन बता नहीं सकता। ओके, बता नहीं सकते हैं तो अपने बच्चे को कैसे बताऊंगे, अपनी अगली पीढ़ी तक तौहीद कैसे जाएगी? तौहीद खून से आती है? तौहीद वाला खून है मेरे बच्चे में, तौहीद होगा कि होगी कि नहीं होगी? खून से आती तौहीद? तालीम से जाती है ना, स्टडी बता के जाती है ना, कैसे जाएगी अगली पीढ़ी तक? तो मेरे भाइयों, आप सबको मैं उभारना चाहता हूं कि अल अहम फल मुहिम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले, आप सबके लिए मैं एक होमवर्क है मेरे भाइयों, तौहीद क्या है हमें समझ में भी आए, समझाने भी आए, समझ में भी आए और समझाने भी आए। जो तीनों कैटेगरीज परफेक्ट आपको समझ में आना चाहिए, ये है तौहीद और ये है शिर्क, ये है रुबूबियत में शिर्क, ये है इबादत में शिर्क, ये है अस्मा और सिफात में शिर्क, परफेक्ट समझ में आया इंशाल्लाह। बिदत, बिदत करना क्यों गलत है? बिदत की कई किस्में बयान की उलमा इकराम ने, पहचानिए कैसे? यू नो मालूम है आपको, पता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं बिदत करना गलत है, फिर भी बिदत करते हैं। क्यों? क्योंकि बिदत को पहचान नहीं पाते। बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं बिदत करना गलत है, लेकिन फिर भी बिदत करते हैं, क्योंकि बिदत के सर पे कोई सींग तो लगे नहीं है, कोई एक लाल झंडा लेके नहीं आती मैं हूं बिदत, नहीं, उसको पहचानने के लिए उसको पहचानना होगा ना, दिस इज अ बिदा, कुल्लू बिदतें दलाला, सारी बिदतें गुमराही है। अब गुमराही है कैसे पहचानेंगे? वी शुड रिकॉग्नाइज, कैसे पहचानेंगे? मेरे भाइयों, कितने सारे लोग हैं सूद का काम करते हैं और उनको ये भी नहीं मालूम होता है वो सूद का काम कर रहे हैं, क्योंकि सूद जो है नाम बदल करके आ रहा है, भेस बदल करके आ रहा है, उसको पहचानना होता है। हाँ, तो आप सबको मैं ये चीज में उभारना चाहता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले पहले अकीदा, तौहीद, मनहज की सारे टॉपिक्स, और फिर उसके बाद इबादत, नमाज दिन में 5 बार पढ़ रहे हैं, एक भी चीज सुधार लेंगे तो हर रकात में सुधर जाएगी, हर नमाज में सुधर जाएगी, टोटल कयामत के दिन मिलेगा तो एक चीज भी सीख लिए तो हिसाब में बहुत बड़ा फर्क पड़ जाएगा अमाल में, है कि नहीं? एक चीज नमाज के ताल्लुक से सीख लिए, एक गलती सुधर गई
तो पूरा टोटल कितना बड़ा फर्क आएगा ना एक गलती सीखने से। उसी तरह आप क्या हो, मिसाल के तौर पे कोई लॉयर है तो लॉयर के लिए क्या क्या फतवे हैं, कितने लॉयर्स के फतवे मौजूद है, ऐसी वेबसाइट्स हैं माशाल्लाह जिसमें पूरे फतवास का पूरा डेटाबेस है। आपसे पहले बहुत सारे लॉयर्स पूछ चुके हैं वो सवाल, आप डॉक्टर हो तो डॉक्टर के ताल्लुक से, मेडिसिन के ताल्लुक से, फाइनेंशियल कुछ लोग बोलते हैं फला चीज, आज सबके अंदर ये क्रेज आया हुआ है कौन सा, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट। हाँ, उलमा के फहराम के फतवे हैं, कितने सारे उसके प्रूफ्स हैं कि क्रिप्टो करेंसी क्यों रॉन्ग है, एकदम बिल्कुल वाज़े। तो अभी क्या है, चेक करो, मतलब इल्म हासिल करो, स्टडी करो इंशाल्लाह, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो ये हो गया पॉइंट नंबर 5। फर्स्ट पॉइंट क्या था, नियत। सेकंड पॉइंट क्या था, कोशिश। सिर्फ नियत से काम बनेगा नहीं, कोशिश करनी होगी, स्ट्रगल करना होगा, प्लान बनाना पड़ेगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी, मेहनत करके अपने आराम को छोड़कर ही इल्म मिलने वाला है, ऐसे इल्म नहीं मिलेगा, खुशफहमी में रहेगा जिंदगी भर आदमी। थर्ड चीज हासिल करने में एहतियात। नंबर 4 पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। नंबर 5 सबसे इंपॉर्टेंट चीज पहले, फिर उससे कम, फिर उससे कम। ओके, इंशाल्लाह ये हो गए हमारे 5 पॉइंट्स। अभी हमारे 2 पॉइंट्स बचे हैं और मेरे पास मेरी 11 मिनट बची है, तो इंशाल्लाह टारगेट तक पूरा होने का चांस पूरा है इंशाल्लाह। अगला पॉइंट ये है, बाज लोगों का ये प्रॉब्लम होता है, और मैं ऐसा करता हूं क्योंकि 11 मिनट है, मैं कुछ और ट्राई करने की कोशिश करता हूं, 3 पॉइंट बढ़ा देता हूं, 10 तक जाता हूं इंशाल्लाह। हां, तो क्योंकि मैं कुछ बातें और जहन में आई आपके सामने रखता हूं। 4 पॉइंट हो गए, 5वां पॉइंट हो गया, 6ठा पॉइंट। 6ठा पॉइंट यह है मेरे भाइयों कि इल्म हासिल करने में एक रूल याद रखिए, स्टेप बाय स्टेप, स्टेप बाय स्टेप। उलमा कहते हैं छोटी चीज से स्टार्ट करो, छोटी किताब ले लो, जैसे मिसाल के तौर पे अकीदे में कवायदुल अरबा, फिर उसके बाद उसूल सलासा, उससे थोड़ी बड़ी कवायदुल अरबा, तकरीबन देखो तकरीबन 4 पेजेस में फिट हो जाती पूरी किताब। ये उस शॉर्ट बुक से स्टार्ट करो। हदीस के टॉपिक में अरबईना नववी, 40 हदीसें इमाम नववी ने जमा किया। फिर क्या होता है ना, जब एक छोटी सी किताब खत्म करते हैं ना, तो सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट आता है, ऐसा लगता है माशाल्लाह मैंने खत्म किया, फिर उससे बड़ी लो, फिर उससे बड़ी लो। बाज लोगों का क्या है ना, अब जज्बा जैसे आया वैसे स्टार्ट किए सही बुखारी, अब 9 जिल्दों में, अब फर्स्ट स्टार्टिंग से पढ़ना शुरू करे, फिर थोड़ा आगे बढ़ रहा है, फिर बहुत भारी लग रहा है, फिर क्या होता है कि हार जाते हैं। उसकी जगह पे ऐसा करो, स्मॉल स्मॉल से स्टार्ट करो। आपको मैं रिकमेंड करता हूं, आपके यहाँ जो माशाल्लाह इतना अच्छा आप लोगों का एक यहाँ पे माहौल है और आप लोगों में इतनी दिलचस्पी मैंने देखी, बारकल्लाह फी, क्यों ना ऐसा करो कि कोई एक सिस्टमैटिक स्टेप बाय स्टेप फॉर्मेट बनाओ। देखो जुमा खुतबे में क्या होता है ना, चार्ज होते हैं, कुछ ये सीख लिए, कुछ ये सीख लिए, कुछ ये सीख लिए, कुछ ये सीख लिए, ऐसे स्कैटर्ड इल्म होता है। लेकिन स्ट्रक्चर्ड इल्म चाहिए आपको, अगर सिस्टमैटिक चाहिए तो फिर क्या करना होगा, कोई एक सिलेबस सिस्टम होना चाहिए। तो अगर मान लो आप सब मिलकर अगर इमाम साहब से कहो कि इमाम साहब आप ये अरबईना नववी 40 हदीसें पढ़ाइए हम लोगों को, ये किताब हम लोग पढ़ लेते हैं, कवायदुल अरबा पढ़ाइए, ऐसे एक टाइम रखिए हफ्ते में जिसमें थोड़ा सा बुक लेके बैठो, सीरियस पढ़ो, इंशाल्लाह ये प्रैक्टिकल प्रूफ होगा कि इल्म हासिल करने में आदमी सीरियस है। हाँ, और सिर्फ ऐसे ही नियत के, मतलब ये प्रूफ है, मुजाहिदा जो हमने बात की ना, वो सबका प्रूफ होगा प्रैक्टिकल। तो स्टेप बाय स्टेप छोटी छोटी से स्टार्ट करो बड़ी। अब देखो बच्चा है, डायरेक्ट पैदा होते ही भाग के नहीं निकलता है, आहिस्ते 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 एक दिन आएगा, हाँ भागेगा भी इंशाल्लाह, आहिस्ता आहिस्ता, पेड़ डायरेक्टली निकल के फट करके बड़ा पेड़ निकल गया ऐसा नहीं होता है, आहिस्ते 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 करके बड़ा होता है, ऐसे ही आहिस्ता आहिस्ता करके इल्म भी आगे बढ़ेगा। तो जल्दी में नहीं होता है ये, स्टेप बाय स्टेप। क्यों ना ऐसा एक सिस्टम रखा जाए, व्हाट डू यू थिंक, क्या लगता है आप लोगों को, हाँ ऐसा कुछ सिस्टम हो, एक हफ्ते का एक दिन हो, आप लोग सब डिमांड करो। मालूम है क्या है, डिमांड होना सप्लाई मिल जाएगा आपको, डिमांड नहीं होता है तो सप्लाई भी नहीं मिलेगा। हाँ, कुछ लोग बोलते हैं हमारे यहां, अरे हमारे यहां बात मत करो, आपका डिमांड है, नियत है तो करोगे आप कुछ भी करके इंशाल्लाह। इमाम साहब से आप रिक्वेस्ट करोगे तो शिक कोई किताब तो हो ही सकती है, आप पढ़ा ही सकते हैं सिस्टमैटिक, लेकिन सीरियस स्टूडेंट्स मिलने चाहिए इंशाल्लाह। क्या बोलते हैं आप लोग सब, आज के इस लेक्चर के बाद कुछ प्रैक्टिकल एक्शन तक पहुंचेंगे इंशाल्लाह? हाँ, करेंगे कोई एक सिस्टमैटिक कोर्स, और इम्तिहान लेने दो शेख को, क्या सिर्फ स्कूल कॉलेजेस को हक है इम्तिहान लेने का, मस्जिद को हक नहीं है? हाँ, मस्जिद भी हक ले है कि चेक तो करें कि भाई आपने क्या समझे, आपने समझे परफेक्ट समझे कि नहीं समझे, क्या कहते हैं, ऐसा कुछ होना चाहिए। हमारे पास रेडीमेड कोर्स है, हमारा एक रेडीमेड कोर्स है, आप शेख के साथ भी फॉलो करें, शेख पढ़ा भी सकते हैं वो, और बाकी हम लोगों का ऑनलाइन एक कोर्स है, अगर आप ईमान इंस्टीट्यूट का ऐप डाउनलोड करें तो एक कोर्स जो हम लोग पढ़ाते हैं स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन कोर्स, उसमें 15 टॉपिक सेलेक्ट किए, और
15 सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दीन के, उसके अंदर वीडियो है, नोट्स है, एग्जाम्स है, और सब एग्जाम आप पार करेंगे तो ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी मिल जाएगी। हाँ, तो ऐसा वो भी सिस्टम है। और यहाँ पे क्लास फेस टू फेस पढ़ाई सबसे अच्छी होती है, वो भी हो सकती है। ये हो गया हमारे 6 पॉइंट्स। फर्स्ट पॉइंट क्या है? नियत। सेकंड पॉइंट मुजाहिदा, कोशिश। हाँ, नंबर तीन हासिल करने में एहतियात, याद है ना, प्योरिटी गारंटीड। हाँ, नंबर चार पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। नंबर पांच सबसे इंपॉर्टेंट चीज सबसे पहले, सबसे अहम चीज सबसे पहले। नंबर छह स्टेप बाय स्टेप। हाँ, इंशाल्लाह। नंबर सात, कई लोग हैं, हो सकता है ये सब कर रहे हैं लेकिन वो सातवें में जाके फंस जाते हैं। वो क्या होता है, आप बहुत से ऐसे लोगों को देखो, बोले भाई वो जमाने में ना हम लोग दर्श में जाया करते थे, इज्तिमा में जाया करते थे, सवालात पूछा करते थे, उनकी सोबत में बैठा करते थे। क्यों थे, मैं क्यों बात है मालूम, क्योंकि फिर बोले फिर छूट गया। अक्सर क्या होता है ना, सुनिए क्या होता है, शैतान क्या करता है, सुनिए, आप इज्तिमा में आए ना, शैतान फिर कहने लगता है, अरे तुम्हें ये तो मालूम है पहले से, ये बात तो तुम्हें पहले से मालूम है, ये भी मालूम है तुम्हें, ये भी मालूम है, बोले अभी तुम्हें इज्तिमा में जाने की जरूरत नहीं है। फिर क्या होता है, ये जो सिलसिला है ना टूट जाता है। हाँ, तो एक चीज होनी ही होनी चाहिए, सातवीं बात, वो है तलब ज्यादा, ज्यादा की तलब। अच्छा ये बताओ, लालच, इल्म की लालच कैसी बात है, अच्छी बात है बुरी बात है, इल्म की लालच? हाँ, ये इल्म की लालच जो है ना अच्छी चीज है। आपको हदीस मिलेगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा था कि अबू हुरैरा मुझे पता था कि ये सवाल सबसे पहले तुम ही पूछोगे, क्योंकि हिर्सिकल हदीस, तुम्हें जो हदीस की हिर्स है, लालच है कि मैं एक और हदीस सीख लूं थोड़ा सा। तो मेरे भाइयों, तलब ज्यादा होनी चाहिए, ज्यादा की तलब, मतलब और चाहिए मुझे इल्म, और चाहिए। पैसे की जो लालच होती है ना बुरी बात है, इज्जत की लालच बुरी बात है, लेकिन ये जो लालच है अच्छी चीज है, इल्म की लालच। तलब ज्यादा की तलब नहीं है ना अगर मेरे भाई, तो फिर क्या होगा मालूम है, एक दिन आप भी बयान करोगे कि मैं वो टाइम पे दर्स में जाया करता था, सब पास्ट टेंस हो जाएगा। और अगर आप ये नहीं चाहते हो कि पास्ट टेंस हो, तो ज्यादा की तलब होनी चाहिए। अच्छा बोलो, ये कितने साल तक इल्म कितने साल तक सीखना चाहिए? बोलते हैं ना मदरसे में 7 साल, और 7 साल होने चाहिए, क्या बोलो, क्या फिगर रखेंगे? किसने कहा ये? हाँ बिल्कुल सही जवाब, जिंदगी भर, कब तक, मौत तक। अगर आप कल मरने वाले हो ना और आज एक चीज सीख लो ना, तो आपका फायदा है। कल मरने वाले हो, एक घंटे बाद मरने वाले हो, अभी सीख के मरो तो भी बेटर, क्योंकि आपको पता है कि युकालु लिसाहिबिल कुरान इज़ा दखल अल जन्ना, कुरान वाले से कहा जाएगा जब वो जन्नत में जाएगा, इकरा वसद, पढ़ो ऊपर चढ़ो, लिकुल्ली आयतिन दर्जा, हर आयत के लिए ऊपर एक दर्जा ऊपर। हाँ, फयकरा व यसदु हत्ता यकरा आखिरु शैई मा, वो पढ़ता जाएगा चढ़ता जाएगा जब तक कि आखिरी आयत ना पढ़ ले जो उसके पास है। तो मेरे भाइयों, आपको उभार रहा हूं मैं कि पढ़ते जाओ, इल्म हासिल करते जाओ, ऊपर चढ़ते जाओ, तो तलब उस ज्यादा होनी बहुत जरूरी है। नंबर सात हो गया। नंबर आठ वो ये है, इल्म हासिल कर रहे हो, एक चीज से बहुत बचो, वो है गुरूर नहीं आना चाहिए, घमंड नहीं आना चाहिए। हाँ मुझे मालूम है, इनको नहीं मालूम है, बोले मैं क्या जानता हूं, तुम क्या जानते हो तुम। हाँ, ये गुरूर बहुत बड़ी बुरी बात है। क्यों? क्योंकि इल्म किसने दिया तुम्हें? अल्लमल कुरान। कुरान कौन सिखाया? अल्लाह ने सिखाया। हाँ, अल्लाह ताला इल्म देता है तो मिलता है। मैं युरीदिल्लाहु बिही खैरन, अल्लाह जिसके लिए खैर का इरादा करे, युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह उसे दीन की समझ देता है। ये अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह की नेमत है, तो गुरूर नहीं आने देना। हाँ, तलब ज्यादा होनी चाहिए, 7 नंबर पॉइंट, गुरूर नहीं आने देना। ओके, इंशाल्लाह 8 पॉइंट हो गए। 9वां पॉइंट, बाज लोग 8 चीज से भी शायद बच जाते हैं लेकिन 9वें में जाके गिर फंस जाते हैं, और वो क्या है? इल्म पर अमल। अमल के मैदान में फेल हो जाते हैं। और आपको पता है कयामत के दिन के 5 सवालों में से एक सवाल है, मादा अमिला फीमा अलीमा, जो तुम्हें पता था उस पर कितना अमल किए? सुनन तिर्मिज़ी में सही हदीस है, तुम्हें यह तो मालूम था उस पर कितना अमल किए? तो अमल, इल्म पर अमल। उलमा एक मिसाल से बताते हैं, बोलते हैं कि इल्म अमल के दरवाजे पर दस्तक देता है। अमल दरवाजा खोलता है तो इल्म रहता है, नहीं तो इल्म चले आता है। अब आपने कोई एक अच्छी सी दुआ सीखे, अब दुआ रोज पढ़ते जाओगे तो याद ही रहेगी,
और अगर पढ़ोगे ही नहीं, अमल ही नहीं करोगे तो भूल जाओगे। इल्म सिख पर क्या है? अमल। तो मेरे भाइयों ये हो गया पॉइंट नंबर 9 और आखिरी पॉइंट, 10वां पॉइंट ये है मेरे भाइयों, और हम लोग फिर 10 के 10 का रिविजन करेंगे इंशाल्लाह। कि आप हो सकता है 9 चीज कर रहे हो, 10वें में नहीं फेल हो जाना। वो क्या है? इल्म पे अमल भी कर रहे हैं ना, स्टार्ट करेंगे पहले से। पहला पॉइंट नियत, नंबर 2 कोशिश, नंबर 3 हासिल करने में एहतियात, नंबर 4 पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात, नंबर 4 हो गया, नंबर 5 सबसे इंपॉर्टेंट चीज सबसे पहले, अलहम फल मुहिम, सबसे हम पहले, फिर उससे कम, फिर उससे कम, नंबर 6 स्टेप बाय स्टेप, नंबर 7 हां तलबु ज्यादा, ज्यादा की तलब, हां, और नंबर 8 क्या है? गुरूर और फख्र नहीं आने देना, घमंड नहीं आने देना। नंबर 9 इल्म पर अमल, और नंबर 10 इल्म पे अमल भी कर रहे हो, इल्म सीख रहे हो, अंदर कुछ हो रहा है। इल्म से ना याद रखो तकवा आता है। कुरान की आयत है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से डरने वाले अल्लाह के बंदों में इल्म वाले होते हैं। जिनके पास इल्म होता है ना, तो इल्म के साथ अल्लाह का डर भी आता है। अगर नहीं आ रहा है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई कहीं, हाँ चेक करो। तो मतलब इल्म से क्या होता है? तकवा आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम में हदीस है, लौ तअलमूना मा अअलमू, अगर तुम जानते जो मैं जानता हूं, अगर तुम जानते जो मैं जानता हूं, लदहिकतुम कलील वला बकैतुम कथीर, तुम बहुत कम हंसते हो, बहुत ज्यादा तुम लोग रोते। यानी इल्म जब आता है ना तो उससे असर आता है, तकवा आता है। तो तकवा अंदर दिल में, तकवा परहेजगारी आनी चाहिए। इल्म आया है ना, जितना इल्म बढ़ेगा उतना अमल, उतना तकवा बढ़ना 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 ही चाहिए। क्योंकि अल्लाह से डरने वाले अल्लाह के बंदों में इल्म वाले होते हैं, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है। तो ये हो गए पॉइंट नंबर 10। अगर आप लोग गौर करोगे ना, ये 10 पॉइंट्स जोड़ी जोड़ी है, याद करने के लिए मैं बता रहा हूं। पहला पॉइंट नियत और कोशिश जोड़ी हो गई, इल्म हासिल करने में एहतियात, पहुंचाने में एहतियात, हाँ जोड़ी हो गई। नंबर 5 वो है सबसे अहम पहले, और नंबर 6 स्टेप बाय स्टेप, नंबर 7 ज्यादा की तलब हो लेकिन गुरूर भी ना हो, नंबर 9 इल्म पर अमल, और नंबर 10 तकवा। 10 पॉइंट्स आपके सामने मैंने रखे, और 10 के 10 किसको याद है? कौन 10 के 10 बताएगा? हो गया मेरा टाइम अप। तो 10 के 10 रिवीजन कोई करेगा इंशाल्लाह, और मैं समझता हूं कि मस्जिद की तरफ से उनके कोई किताब या कुछ गिफ्ट मिलना चाहिए। हाँ अच्छा, मेरी ऑनलाइन क्लास सिर्फ 5 मिनट में है तो इसलिए मुझे जाना होगा, लेकिन आप लोग एक बार रिविजन जरूर करिएगा, और शेख आप जरूर कोई गिफ्ट उन्हें दीजिए जो पूरे 10 यहां पर आगे बता दें इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर मेरे भाइयों, आप सबके साथ बहुत अच्छा लगा। कानपुर का ये मेरा आखिरी लेक्चर था आज आपका, तो इंशाल्लाह फिर कभी मिलेंगे। आप सब जो जो बातें मैंने आप तक पहुंचाई इल्म के ताल्लुक से, दावत के ताल्लुक से, आप सब उस पर बेहतरीन तौर पर अमल करें इंशाल्लाह, सवाब आपको भी मिलेगा, मुझे भी उम्मीद अल्लाह से। तो ये चीज़ पे इंशाल्लाह जमे रहें। जज़ाकअल्लाह खैर, वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।